कफ सिरप खाई शिशु मृत्यु घटन तनाघना आरंभ होशा आसी समान कफ सिरप बरगढ़ जिला को 130 कफ सिरप आसाइथिबा बेले केही भी यहाकू खाई नथिबा कहिसंती राज्य भेषज नियंत्रक मामिना पटनायक। डिस्ट्रीब्यूट हेबा पूर्व यहाकू फ्रीज कर दिया जायथिला। सेबडे शिशु विशेषज्ञ यहाकू नै चिंता प्रकट करथिबा बेले डाक्टर माने सचेतन हेबा जरूरी बोली कहिसंती। मध्य प्रदेश रे कफ सिरप खाई शिशु मृत्यु पर एक्शन मोड रे केंद्र और राज्य सरकार क्यों क्यों राज्य को मध्य प्रदेश रो जाइछि समान कफ सिरप से नहीं आरंभ होछि छानबीन। यारी मध्य राज्य भेषज नियंत्रक मामिना पटनायक कहते मध्य प्रदेश राजस्थान पुडुचेरी समेत ओडिशार बरगढ़ जिला को गत अगस्ट मासरे यह कफ सिरप आसीथिला। बरगढ़ को 130 कफ सिरप आसीथिबा बेले से सबको फॉर्म 15 आधार रे फ्रीज करा जाइछि। से औषध केही भी सेवन करि नाहंती। प्रति एलोपैथिक ड्रग रो साइड इफेक्ट रही ए ड्रग रे डाइथेल गाइकोल रही जो एभली समस्या सृष्टि होची। केंद्र सरकार जारी करथिबा एडवाइजर अनुसार समस्त निष्पत्ति निया जाउथबा कहचंती राज्य भेषज नियंत्रक। जो स्टेट को सप्लाई हेतला इति मध्य राजस्थान पुडुचेरी मध्य प्रदेश ओडिसा रे मध्य किछि मात्रा रे आसीथिला। हमर डेटा हिसाब रे मात्र 130 नंबर ऑफ कफ सिरप आसीथिला दैट टू ओडिसा रे वेस्टर्न ओडिसा रे बरगढ़ को किंतु काहा को दिया हैनी आउ होलसेल लेवल रे ही हमें तांको फ्रीज कर दे। सेभली शिशु स्वास्थ्य विशेषज्ञ जानकी बल पटनायक कहते थंडा और काश पिला को कफ सिरप दि जाए शिशु को आलर्जी भी दि जाए तेज बारंबार कफ सिरप देले पिला मानक पई क्षतिकारक होता है जहाँफल निमोनिया और भाइराल होता है। डाक्तर माने पिला मानक को कफ सिरप देबा पूर्व सठिक भाव एप्रति दृष्टि देबा जरूरी। तो हमको जानियार अच्छी कौ कफ सिरप कौ टाइम रे दबा दरकार केते मात्रा रे दबा दरकार सही मात्रा रे जदी न दबा ठीक मात्रा रे न दबा सही इंटरवल रे न दबा तो ओवरडोज हे गेले असुविधा हो। तेणु मोर अभिभावक मन को अनुरोध रहिबो जे काउंटर द ड्रग जाइए औषध दिंतुनि एडिक्वेट डोज एडिक्वेट मात्रा को कफ सिरप को परिमाण दरकार को कॉम्बिनेशन दरकार पचारिए डाक्तरों परामर्श कर दिंतु। मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा और राजस्थान रे कफ सिरप खाई अनेक शिशु मृत्यु होती मिशुची विषाक्त रसायन डीईजी। ए डीईजी रे तैयार हुए रंग प्लास्टिक और ब्रेक ऑयल। तमिलनाडु रे नमूना जांच पर सामना को आसीथिला एभली सांघातिक तथ्य आउ नहीं आरंभ होची जोरदार छानबीन। भुवनेश्वर बबिता पाणिग्राही को रिपोर्ट न्यूज 18 ओडिया। धरावतरण करेंगे धनदात्री माँ लक्ष्मी आरंभ हो ढेंकानाल प्रसिद्ध गजलक्ष्मी पूजा से सजई है सहर। माँ मूर्ति कम नहीं मंडप साजसजा लाइट गेट और तोरण कम शेष पर्यायर पहुंची। गजलक्ष्मी पूजा को चलित वर्ष राज्य मान्यता मिली सरकार को साधुवाद जणाई समस्त पूजा कमिटी। सजई हेलानी ढेंकानाल सहर। आसंता 6 तारिख रु ढेंकानाल गणपर्व आरंभ होतिबारु चली प्रस्तुति। 38 पूजा मंडप पक्षर गजलक्ष्मी पूजा को अधिक आकर्षणीय करने प्रस्तुति रे लागिछंती राज्य तथा राज्य बाहर कारीगर। अधिकांश मंडप रे मूर्तिकाम शेष पर्यायर पहुंची। मंडप साजसज्जा लाइट गेट और तोरण काम भी जोरसोर रे चली। चलित वर्ष गणेश बजार लक्ष्मी बजार और कांचन बजार पक्षर कपड़ा 3टी सुच तोरण निर्माण कर 6टी बजार पक्षर क्विंटाल क्विंटाल ओजन आकर्षणीय चांदी मेढ़ श्रद्धालु को आकृष्ट कर निश्चय। मुख्य आकर्षण साजिब कांचन बजार प्लाटिनम जुबली। युद्धकालीन भितर लाइट कम चली गेट कम चली आम गोटे दिन भितर काली सुधा सब कार्य संपूर्ण करदेबू एवं भीतर जो आम डेकोरेशन काम चलती आशा करूँ पाग भल रही एथर लक्षाधिक लोक हे गणपर्व को समस्त उपभोग कर। बहुत प्रेसर वर्षा फर्षा भी होना ता भर भी कम मूर्ति कराई कम्प्लीट कराई माटी कम सर जाता आज खड़ी पड़ी बड़ा होना सब पिला 4-5 जन आसछन लागिकिना आज राति काली भीतर कम्प्लीट करदेले परदिन पूजा। सबुठु मुख्य आकर्षण हम ए वर्षर चांदी मेढ़ माँ कृपारू आम ए वर्ष 1 क्विंटाल ये चांदी मेढ़ करुँ माँ और सेटा निश्चित भाव में बहुत कोण अनुकोण ओडिशार कोण कोण दर्शक आकृष्ट कर आशा करूँ। चलित वर्ष ढेंकानाल गजलक्ष्मी पूजा को मिली राज्य मान्यता जहाँ को नहीं खुशी व्यक्त कर ढेंकानालवासी।
ता सहित प्रत्येक पूजा कमिटी को सरकार पक्षर 50,000 लेखाएं सरकारी अनुदान मिलवा जाउछि। एथिपाई राज्य सरकार को धन्यवाद जणाइछन्ति 38 पूजा कमिटी। 10 किलोमीटर व्यापी रंग बेरंगर आलोकमाला झलसिब ढेंकानाल सहर। लक्ष लक्ष भक्तों समागम को आखिरे रखी पूजार सुपरिचालना, आईन श्रृंखला परिस्थिति और ट्राफिक व्यवस्था पर जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन और मिलित बजार पूजा कमिटी पक्षर बैठक शेष होईछि। शांति श्रृंखलार सहित पूजा समापन पर समस्त पूजा कमिटीर सदस्य और जनसाधारण सहयोग कामना करछन्ति जिलापाल एवं एसपी। जहाँ पूजार आशाटा थिला लोकंर मान्यता पाइबा मान्यता देइछिनि सेति आर्थिक सहायता भी 50,000 टका देबे बोली घोषणा करिछिनि। सेही मतरे समस्त ढेंकानाल जनसाधारण तरफरु मु बहुत आनंदित मु मध्य कृतज्ञ ज्ञापन करूछि। आम कहिथिलु जे हमर राज्य मान्यता दरकार एवं एई लक्ष्मी पूजा पूर्व जस्ट सेटा पूरण कले एवं आर्थिक सहायता डिक्लेयर कले तांको बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा जो पूजा अच्छी से बहुत सुरखुरे शांति रे और लोक मैंने जमती खुशी रे सेलिब्रेट करि पारिबे तापाई जिला प्रशासन डेफिनेटली चेष्टा करिबा और डेफिनेटली ये पूजा को सक्सेसफुल करिबा। कमिटी मेंबर्स माने भी हमको अश्योरेंस देइछन्ती। 38 गोटी पूजा मंडप पक्षर चली युद्धकालीन भित्तिरे काम आउ जदि पाग अनुकूल रुहे तेबे लक्षाधिक श्रद्धालुंकर आगमन हेब ढेंकानाल को ताकू आखि आगे रखी जिला प्रशासन और पुलिस पक्षर व्यापक प्रस्तुति मध्य करा जायछि। ढेंकानाल आशीष रंजन शतपथी, न्यूज 18 ओडिया। बुलेटिन समय ब्रेक पर देखिबा। कमिंग अप प्रायोजक J&T James Jewelry. Invest making charges with purity guarantee and 100% exchange value of your old gold. दुईटी प्रचार हो पारे बिहार विधानसभा निर्वाचन इलेक्शन कमिशन को सूचना पर बढ़िला चर्चा। सेपटे निर्वाचन मैदान में क्राउड पुलर को नहीं गसिप कहार बढ़ुची क्रेज केबे नीतीश तो आउ केबे तेजस्वी और बीके। कमिंग अप प्रायोजक J&T James Jewelry. Invest making charges with purity guarantee and 100% exchange value of your old gold. हेडलाइंस प्रायोजक सृष्टि टीएमटी छड़ ए प्रोडक्ट ऑफ स्कैन स्टील्स लिमिटेड। हेडलाइंस प्रायोजक थिले सृष्टि टीएमटी छड़ ए प्रोडक्ट ऑफ स्कैन स्टील्स लिमिटेड। जेकोसी मुहूर्त हो पारे बिहार विधानसभा निर्वाचन तारीख घोषणा। ता पूर्व निर्वाचन मैदान में शक्ति प्रदर्शन कर सबु दलर नेता। तेबे मैदान में कहार रही सबुठु अधिक क्रेज देखिबा रिपोर्ट। जेकोसी मुहूर्त घोषणा हो पारे बिहार विधानसभा निर्वाचन।